आज हम लोग चीज ट्विस्टेड ब्रेड पकोड़ा बनाएंगे। एक बाउल में बेसन लेंगे, उसमें नमक डालेंगे, पकोड़ों की सोडा, लाल मिर्च और पानी से इसका गोल बनाएंगे। इस तरह से हमारा गोल तैयार हो चुका है। एक बाउल में बॉयल आलू लेके उसको मैश करेंगे, उसमें चीज डालेंगे, कांदा, धनिया, किचन किंग, नमक। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। एक ब्रेड का स्लाइस लेंगे, उसमें ग्रीन चटनी डालेंगे, उसके ऊपर दूसरा लेयर ब्रेड का डालेंगे, उसके ऊपर जो आलू का मिक्सचर बनाया हमने वो डालेंगे, उसको एक और स्लाइस के साथ कवर करेंगे। उसके ऊपर डालेंगे हम लोग टमाटो सॉस, टमाटो केचप। फिर से उसके ऊपर एक और स्लाइस डालेंगे। अभी इसे बेसन का कोट करके इसको फ्राई करेंगे। इसे हम लोग तेल में फ्राई करेंगे। अभी ये फ्राई हो चुका है। अभी हम लोग इसको पीसेस में काटेंगे। इस तरह हम लोग इसको प्लेट में सजाएंगे और सर्व करेंगे। ये बहुत टेस्टी है। आप इसको ट्राई करें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।